तो हेलो गाइस, हम आ चुके हैं एक नए वीडियो के साथ। और आज की जो हमारी वीडियो होने वाली है हमारे KTM RC 200 पे, जो कि है प्रॉब्लम हमारी ब्रेक की। तो ब्रेक की प्रॉब्लम आपको ज़्यादातर बारिश में ही आएगी, क्योंकि बारिश में ज़्यादा जो आपका कीचड़ उड़ता है उसकी वजह से प्रॉब्लम आएगी। तो देख सकते हैं ये सब कीचड़ उड़ रहा है, इससे आपकी ब्रेक में प्रॉब्लम आती है। जो कि आवाज़ आती है वो मैं लगा दूंगा साइड में, कैसी आवाज़ आती है। तो उस आवाज़ से कैसे छुटकारा पाए वो हम आज बताने वाले हैं। तो सबसे पहले हमारे जो ब्रेक पैड है उसमें क्योंकि मिट्टी घुस जाती है, इसकी वजह से आवाज़ आती है। या फिर आपका जो ब्रेक पैड है वो ख़राब होने वाला हो तो वो आवाज़ आएगी। तो अगर आपको पहले चेक कर लेना है ब्रेक पैड सही है तो आपको बदल देना है, सही नहीं है तो बदल देना है। अगर सही है तो हम आपको दिखाने वाले हैं क्या करने वाले हैं। तो आप पूरी वीडियो एंड तक देखना तो पता चल जाएगा कैसे क्या करेंगे। तो अभी हम इसको सबको खोल देंगे, जो कैसे खोलते वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको टूल सिखा देता हूँ कि इस तरह की आपकी एलिंग की होगी तो वो नहीं आएगी। जो हमारे स्टार वाली आती है वो टूल लगेगा। मैं आपको दिखा देता हूँ, इस तरह का कुछ टूल आता है। वो रुकते ही मैं आपको क्लीन करके दिखा देता हूँ। तो देख सकते हैं इस तरह का आपको टूल चाहिए। तो अगर यही है तो ही आपकी जो ब्रेक है वो खुलेगी, जो कि आपके जो वो आप क्या ब्रेक पैड खुलेंगे, वरना नहीं खुलेंगे। तो ये रही, देख सकते हो ये शादी वाली है और ये हमारा यहाँ पे स्टार वाला स्क्रू है। तो उसकी वजह से हमें स्टार वाला ही चाहिए। तो देख सकते हैं ये स्टार वाला इजीली लग जाएगा, और वो जो आपका एलंकी है वो नहीं लगेगा। तो ये देख सकते हैं ये हमारा एलंकी नहीं लगेगा। तो आपको चाहिए स्टार वाला एलंकी। तो अभी हम इसको खोलना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम इसकी जो पिन है वो निकालेंगे। उसके पिन निकालने के बाद ही ये घूमेगा, वरना ये घूमेगा नहीं। तो हमने ये निकाल देंगे। ये पकड़ से या कुछ किसी चीज़ से आप पकड़ के इसे खींचेंगे तो ये आपकी बहुत ही इजीली निकल जाएगी। तो देख सकते हैं हमने इसका पिन भी निकाल दिया है। अभी हम इसके ब्रेक पैड निकालना शुरू करेंगे। इसको आपको पीछे से ठोकेंगे तो आगे निकल जाएंगे। ये याद रखना, पीछे नहीं निकलेंगे, आगे ही निकलेंगे। तो आपको पीछे से ठोकना है, तो धीरे धीरे ठोकेंगे तो ये आपके आराम से निकल जाएंगे बाहर। तो ये देख सकते हैं मैं ये भी इसको ठोक रहा हूँ तो ये आराम से बाहर निकल जाएंगे। इसमें आपको ये 3-4 चीज़ें ही खोलनी आएगी। तो देख सकते हैं ये रहे, हमने ठोक रहा हूँ। तो अभी इसको आगे से जैसे ही खींचेंगे ये हमारा ब्रेक पैड बाहर आएगा। आपको पहले चेक कर लेना है कि आपके ब्रेक पैड चले ऐसे है या नहीं, या घिस गए हैं। तो वो आप चेक कर लेना, फिर ही आप निकालना, क्योंकि अगर ख़त्म हो गए तो कोई फ़ायदा नहीं। तो देख सकते हैं हमने निकाल दिया है हमारे पिन, और हमारे ब्रेक पैड भी निकाल दिए। तो मैं अपने ब्रेक पैड की हालत दिखा दे दूँ। तो अभी भी थोड़े बच रहे हैं, अभी हमें चेंज करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि काफ़ी इसकी लाइफ बची हुई है। तो देख सकते हैं ये हमारे ब्रेक पैड है। अभी आप ये हालत देख लीजिए, फिर हम आपको बाद में इसकी हालत कैसे क्या करेंगे वो दिखाएंगे। अभी देख सकते हैं कैसी हालत में है। हमें इसको पूरी तरह से साफ करना होगा, इसी की वजह से जो आवाज़ आती है आपकी वो आएगी। तो इस तरह का आपको पेपर लेना है, जो कि हमें वो कोई भी हार्डवेयर शॉप से मिल जाएंगे। तो इस तरह से आपको घिसना है, देख सकते हैं ऐसे घिसना है, बहुत ही आराम से घिसना है। दोनों ब्रेक पैड घिस देने हैं आपको। देख सकते हैं ऐसे स्मूथ कर देने हैं। देखिए जो आपकी लाइनिंग है वो ख़त्म हो जानी चाहिए, इस तरह से घिसना है, देख सकते हैं। तो अभी हम दोनों को हालत दिखा देते हैं, ऊपर वाले की, और ये हमने घिसा है। ऊपर वाले के देख सकते हैं लाइनिंग अभी भी दिख रही है और नीचे वाले में ख़त्म हो गई है। तो अभी हम दोनों को घिस देंगे पूरी तरह से। तो देख सकते हैं गाइस कि कैसा हालत हो गया है। जो देखा हमने घिस के कैसे कैसे कर दिया, जो लाइनिंग है हमने पूरी ख़त्म कर दी है, देख सकते हैं। तो आपको आफ्टर और बिफोर शॉट भी दिख जाएगा। और हमारी H2 वाली वीडियो नहीं देखी तो वो भी आप देख सकते हैं हमारे चैनल पे जाके।
तो इस तरह से हमें डिस्क ब्रेक भी घिस देना है। देख सकते वो लाइनिंग ख़त्म कर देनी है, आराम से घिस देने का है। उससे क्या होगा कि आपकी ब्रेकिंग बहुत ही इम्प्रूव होगी। ऐसे ऐसे करते रहना है, घिसते रहना है, दोनों तरफ से पकड़ के घिसना है। तो क्या है, पूरी डिस्क ब्रेक घिसनी है, पूरी राउंड राउंड घिस देनी है। तो आपकी जो ब्रेक का जो आपका इम्प्रूवमेंट होगी, थोड़ी घिस गई है वो। तो देख सकते हैं हमने लगा दिया है। और ऐसे ही हमें पीछे वाले का भी कर देना है, क्योंकि मैं पीछे वाला का नहीं दिखाऊंगा क्योंकि वो भी बहुत ही आसानी से खुल जाएगा। अगर नहीं खुलता तो हमें कमेंट कर दीजिए, हम बना देंगे वीडियो। तो देख सकते हैं ऐसे ही आप पीछे वाला भी खोल सकते हैं। तो गाइस वीडियो कैसी लगी, वीडियो पसंद आई तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। मिलते हैं एक ऐसे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए